फ्री के साउंड इफेक्ट मिलने से ज्यादा मुश्किल है क्रिएटिवली यूज करना। क्रिएटिव वर्ड मैंने गलत बोल दिया, दिमाग की यूज करना। और दिमाग की यूज अभी करेंगे, उससे पहले हम जान लें कि साउंड इफेक्ट होते क्या है। साउंड इफेक्ट वो है जो चलती हुई वीडियो में फाट करते हैं, और जो मूवीज में बहुत ज्यादा यूज होता है वो है फुट स्टेप साउंड इफेक्ट। टेक्स्ट आने पर वुश, सस्पेंस बढ़ाने के लिए आपको सिनेमेटिक हिट। और कॉमेडी के हैं, कॉमेडी के साउंड इफेक्ट वो होते हैं जो सीरियस वीडियो में साउंड इफेक्ट लग जाएगा तो वो कॉमेडी वीडियो बन जाएगी। एग्जांपल से समझते हैं, एक खाली कमरे में भीड़ इकट्ठा करना, पेन गिरने की आवाज, आपको साउंड इफेक्ट विद साउंड इफेक्ट और विदाउट साउंड इफेक्ट के साथ सुनने को मिलेगी। अभी आपको पता लग जाएगा कि साउंड इफेक्ट यूज करने से वीडियो का कितना लेवल अप हो जाता है और आप कैसे इन्हें क्रिएटिवली यूज कर सकते हैं, वो भी एक साउंड इफेक्ट मजे 4। फ्री साउंड इफेक्ट आपको YouTube लाइब्रेरी से मिल जाएंगे, जहाँ से आपको सिंपली रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। साउंड इफेक्ट जो होते हैं वो 3 से 4 तरह के होते हैं जो हर तरह की वीडियो में यूज होते हैं, और जो हमें दिखाए जाते हैं अलग अलग वीडियोस में वो साउंड इफेक्ट होते तो वही हैं, लेकिन उनका जो यूज है ना वो क्रिएटिव तरीके से यूज करते हैं। और ये क्रिएटिविटी हम भी जानेंगे, यानी आप भी जानेंगे इसी वीडियो में। और मैं बात करूँ एंड्रॉइड फोन की, तो सब वीडियो एडिटिंग ऐप में फोन के में उसमें सब में सारे फिल्टर सेम मिलते हैं जिससे भी आप एडिट करते हैं फ़ोन से। लेकिन मैं प्रीमियम प्रो बताऊंगा वो ही सेम आपको फ़ोन में भी मिलेंगे। सबसे पहले प्रीमियम प्रो में साउंड इफेक्ट इनपुट कर लिया, हम अपने साउंड इफेक्ट को स्लो या फास्ट करके देखेंगे जो हमारे साउंड इफेक्ट में अलग वैरायटी दे सकता है, जो काफ़ी क्रिएटिवली लग सकता है। और सेकंड पार्ट है लो पास फिल्टर, जो सबका फेवरेट फिल्टर है। इस फिल्टर से जो हाई ग्राफ बनता है ना साउंड इफेक्ट में, वो नीचे आ जाता है और एक अलग ही साउंड इफेक्ट बन के निकलता है। इसका ठीक ऑपोजिट है हाई पास, वो भी वही काम करता है, जो लो ग्राफ बनता है साउंड इफेक्ट में उसे हाई कर देता है। तो चौथा पॉइंट है मल्टीपल कंप्रेसर। ये आपको अलग अलग लेवल से जो आपको हर वीडियो एडिटिंग ऐप में मिल जाएगा, फ़ोन के भी और पीसी के भी। इसमें हम बात करेंगे अलग अलग, जैसे ब्रॉडकास्ट ये फिल्टर है इसमें, इससे आपको अलग लेवल के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, अलग अलग वैरायटी मिल जाएंगी सिंपल। और पांचवा स्टूडियो रिवर्ब, इससे साउंड में डाल के देखें फिर पता लगेगा कि आपको कैसा साउंड इफेक्ट निकल के आया है। जैसे कि जब साउंड इफेक्ट लगा रहे हो ना तो एक के ऊपर एक साउंड इफेक्ट लगाए जाते हैं, जैसे कि पेन गिरने का, और दूसरा बेस का, और तीसरा थोड़ा सा कमरे में जो क्राउड होता है उसका, जो फिर साउंड निकलता है। ऐसे बनते हैं एक साउंड और मजे 4। जैसे कि लाइक शेयर सब्सक्राइब।